السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. محترم شركاء اجلاس، آج کے اس عظیم الشان اور اہم پروگرام کی آخری تقریر کے طور پر مجھے آپ سے خطاب کرنے کے لیے منتظمین اجلاس نے جو موضوع دیا ہے، وہ موضوع بھی آپ نے سنا، علاج اور توکل. چونکہ ہم لوگ کووڈ 19 کی آزمائش سے گزشتہ تقریباً ایک سال سے گزر رہے ہیں اور گزشتہ ایک سال سے بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اپنانے کی تعلیمات ہر طرف سے دی جا رہی ہیں کہ ماسک پہنا کرو، ایک دوسرے سے فاصلہ مینٹین کیا کرو، مسافہ کرنے سے گریز کیا کرو. یہ سب تعلیمات، بعض لوگوں کے ذہنوں میں ان تعلیمات کے سبب یہ سوال پیدا ہوتا ہے یا پیدا ہوا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب توکل کے خلاف ہے، یہ توکل کے منافی ہے. ایسا کہنے والوں کو اور ایسا کرنے والوں کو اللہ پہ توکل نہیں ہے، اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اسی پس منظر میں منتظمین اجلاس نے مجھے یہ عنوان دیا ہے کہ علاج اور توکل، یہ دونوں کا رشتہ کیا ہے؟ تدبیر اور توکل دونوں کا رشتہ کیا ہے؟ احتیاط اور توکل دونوں کا رشتہ کیا ہے؟ تو میں اپنے محدود وقت میں اس نقطے کی وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا. دیکھیے، میں نے سورہ یوسف کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی. اس بات کو ہم اگر اس ایک بات کو سمجھ جائیں جو کہ سورہ یوسف کی ان دو آیتوں میں بتائی گئی ہے، تو توکل اور علاج کا جو رشتہ ہے، توکل اور تدبیر کے درمیان جو تعلق ہے، وہ ہونا کس نوعیت کا ہونا چاہیے، وہ اچھی طرح سے سمجھ میں آتا ہے. بات کیا ہے؟ اللہ کے جلیل قدر پیغمبر یعقوب علیہ السلام اپنے 11 بچوں کو مصر روانہ کر رہے ہیں، اپنے 11 بچوں کو مصر بھیج رہے ہیں. کس لیے؟ ہر طرف قحط سالی چھائی ہوئی ہے، مصر میں غلہ تقسیم ہو رہا ہے، اناج لانے کے لیے اپنے 11 بچوں کو یعقوب علیہ السلام مصر روانہ کر رہے ہیں. اس وقت اپنے بچوں کو یہ نصیحت کر رہے ہیں کہ یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ. کہا کہ بیٹو سنو، مصر جا رہے ہو، یاد رہے تم 11 کے 11 ایک دروازے سے داخل نہ ہونا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے پرانے زمانے میں شہر کے اطراف فصیل ہوتی تھی، ہر شہر فصیل سے گھرا رہتا تھا اور ہر فصیل کے کئی دروازے ہوتے تھے شہر میں داخل ہونے کے لیے. یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں سے، اپنی 11 اولاد کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ مصر میں داخل ہوتے ہوئے یاد رہے تم سب ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازے سے داخل نہ ہونا. کیوں؟ یعقوب علیہ السلام نے یہ مشورہ، یہ تدبیر کیوں اپنے بچوں کے لیے اپنائی، یہ مشورہ کیوں دیا؟ مفسرین لکھتے ہیں ایک احتیاطی تدبیر کے طور پر، کیونکہ 11 کے 11 پیغمبر زادے تھے، پیغمبر کی اولاد، صحت مند، توانا، تندرست، حسین و جمیل. جب یہ 11 ایک ساتھ جائیں گے، لوگوں کی نظریں پڑیں گی اور یہ ایک باپ کی اولاد ہیں، یہ سب بری نظر لگ سکتی ہے، نظر بد کے شکار ہو سکتے ہیں. اس لیے یعقوب علیہ السلام نے کہا نظر بد کے فتنے سے، حاسدین کی نظر سے بچنے کے لیے، اے میرے لڑکو ایسا کرنا کہ الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا.
तदबीर एहतियात, लोग जिसको कहते हैं कि एहतियात करना, एहतियात करना या एहतियात के असबाब को अपनाना, ये तवक्कुल के खिलाफ है, गलत है। अल्लाह के जलील कदर पैगंबर हैं, अपने बच्चों को नजरे बस से बचाने के लिए कैसी तदबीर कर रहे हैं। हाँ असबाब अपनाओ, लेकिन तुम्हारा भरोसा असबाब पे नहीं, मुसब्बिबुल असबाब पे होना चाहिए। इसलिए फौरन कहा वमा उग्नी अनकुम मिनल्लाहि मिन शय, कहा कि है मेरे बेटो ये मशवरा तो मैं तुम्हें दे रहा हूँ, ये तदबीर तुम अपनाओगे जरूर, लेकिन याद रहे अल्लाह का जो फैसला है वही होकर रहेगा। अल्लाह के फैसले के मुकाबले में मेरी तदबीर कुछ काम नहीं आ सकती। तवक्कुल मुसब असबाब अपनाओ, लेकिन भरोसा मुसब्बिबुल असबाब पे रखो। इसीलिए कहा वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून, कि अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वालों को। देखिए एक शख्स बीमार होता है, वो कहता है कि मैं इलाज नहीं करवाऊं, मैं दवा नहीं खाऊंगा, क्यों? आ मुझे अल्लाह पे तवक्कुल है। एक शख्स कहता है कि मैं बीमारी से बचने के लिए जो एहतियाती तदबीरें वो नहीं अपनाऊंगा, क्यों? कहा मुझे अल्लाह पे तवक्कुल है, अल्लाह पे भरोसा है, बीमारी मुझे नहीं लगेगी। इस शख्स ने ये बुनियादी गलती की कि ये समझता है कि असबाब को अपनाना तवक्कुल के खिलाफ, दवा खाना तवक्कुल के खिलाफ, इलाज करना तवक्कुल के खिलाफ है, तदबीर करना तवक्कुल के खिलाफ है, एहतियात करना तवक्कुल के खिलाफ है। ये बुनियादी गलती, याद रहे तवक्कुल उमूमन असबाब के साथ ही हुआ करता है। अल्लाह पे तवक्कुल उमूमन असबाब के साथ ही हुआ करता है, जैसा कि हमने याकूब अलैहिस्सलाम के मशवरे में देखा। और हदीस में भी देखिए आप, तवक्कुल का जो कॉन्सेप्ट जिक्र किया गया हदीस में, वो उमूमन आप देखेंगे असबाब के साथ ही। सहाबी ने पूछा अल्लाह के नबी ऊंट को खुला छोड़ दूं मैं, ऊंट को खुला छोड़ के अल्लाह पे तवक्कुल करूं मैं? आपने क्या फरमाया, ऊंट को पहले बांधो और फिर अल्लाह पे तवक्कुल करो। ऊंट को बांधना एक सबब है ऊंट की हिफाजत का। आपने कहा पहले सबब अपनाओ हिफाजत का, फिर अल्लाह पे तवक्कुल करो। तवक्कुल का तसव्वुर ही शरीयत में असबाब के साथ है बिलउमूम। لو انكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا। आपने क्या फरमाया, अल्लाह पर जैसे तवक्कुल करना चाहिए, कमा हक अगर वैसे तवक्कुल करोगे वो तुम्हें वैसे रिस्क देगा जैसे परिंदों को देता, कि सुबह सवेरे अपने घोंसलों से खाली पेट निकलते हैं और शाम को भर पेट लौटते हैं। यहां भी गौर कीजिए तवक्कुल का कॉन्सेप्ट समझने के लिए। तवक्कुल असबाब के साथ होता है, परिंदे घोंसले में बैठ के तवक्कुल नहीं करते। परिंदे अल्लाह पर तवक्कुल के साथ, वो अपने राजिक पर तवक्कुल के साथ मेहनत करते हैं, तदबीर करते हैं, कोशिश करते हैं, अपने घोंसलों से निकलते हैं और दुनिया जहां घूमते हैं तब उन्हें रिस्क मिलता है। हाँ याद रहे तवक्कुल कभी बगैर असबाब के भी होता है, असबाब अपनाए बगैर भी होता है। कब? जब असबाब को अपनाना हमारे बस में नहीं होता, असबाब हमारी इस्तेताद में नहीं होते। मिसाल के तौर पर इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा था, आग की सिफत है जलाना। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम बेबस थे, लाचार थे, मजबूर थे, वहां बजाहिर वो कोई सबब नहीं अपना सकते थे, इसलिए यहां बगैर सबब के उन्होंने अल्लाह पे तवक्कुल किया, कहा हस्बी अल्लाह हुव निअमल वकील, तो आग उनके लिए गुलजार बन गई। वरना जहां असबाब इंसान के बस में होते हैं, इंसान की इस्तेआत में होते हैं, इंसान को असबाब अपना कर अल्लाह पे तवक्कुल करना चाहिए। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह वान, आपने सुना हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह वान शाम के शहर अमवाज गए और रास्ते में पता शाम की तरफ जा रहे थे, रास्ते में पता चला कि शाम के शहर अमवाज में प्लेग का मर्ज फैला हुआ है, ताउन की वबा फैली हुई है। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने आगे न बढ़ने का फैसला किया। देखिए तदबीर एहतियात, हजरत उमर से ज्यादा तवक्कुल,
हजरत उमर से ज्यादा मजबूत यकीन और किसका हो सकता है। जब पता चला कि अमवास में वबा है, प्लेग है, हजरत उमर ने यह फैसला किया कि आगे बढ़ना नहीं है, वापस लौटना है। और यह फैसला अपनी दूरअंदेशी की बुनियाद पे किया, अपनी फिरासत की बुनियाद पे किया, शरीयत की तालीमात से जो मिजाज उन्होंने शरीयत का समझा था उसकी बुनियाद पे किया। लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन क्या तकदीर से भाग रहे आप, अफिरारम मिन कदरिल्लाह, तकदीर से भाग रहे आप। तो हजरत उमर ने जवाब दिया था नअम मिन कदरिल्लाह इला कदरिल्लाह, हाँ तकदीर से तकदीर की तरफ भाग रहा हूं मैं। और बाद में हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह वनु ने उन्हें हदीस सुनाई कि आपने जो किया है, जो कदम उठाया है और एहतियाती जो तदबीर अपनाई, आगे न बढ़ने का जो फैसला किया है, ये तो ऐन हदीस के मुताबिक है कि मैंने प्यारे नबी को फरमाते हुए सुना कि अगर किसी सरजमीन, किसी शहर, इलाके में प्लेग और ताउन की वबा हो तो बाहर का कोई शख्स अंदर ना जाए और अंदर का कोई शख्स बाहर ना जाए। हजरत उमर को बहुत खुशी हुई। अब यहां देखिए हजरत उमर अमवास जाने का इरादा रख रहे थे, लेकिन जैसे पता चला कि वहां एक वबा है, रुक गए, वो तदबीर अपना रहे हैं, एहतियात कर रहे हैं। तो याद रखिए असबाब को अपनाना ये तवक्कुल की कमी नहीं है, असबाब को अपनाना ऐन तवक्कुल है। हाँ गलत ये है कि हमारा भरोसा असबाब को अपनाने के बाद मुसब्बिबुल असबाब के बजाय असबाब पर हो जाए, ये गलत है। अल्लाह की जात पर भरोसा होने के बजाय जिन असबाब को हमने अपनाया है अगर उस पर हमारा एतमाद और भरोसा हो जाए तो ये गलत बात है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी, इलाज कराओ, इलाज कराओ, तदावो या इबादल्लाह, अल्लाह के बंदो इलाज करवाओ, दवा अपनाओ। फइन्नल्लाहा लम यज़ा दाअन इल्ला वज़अ लहू शिफ़ा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने हर बीमारी का इलाज रखा है। प्यारे नबी ने खुद इलाज करवाया, आप बीमार होते थे, कोई भी तकलीफ लाहिक होती थी, आप तो इमामुल मुतवक्किलीन है, इमामुल मुतवक्किलीन रहते हुए आप तदबीर अपनाते हैं, इलाज करते हैं। नमाज पढ़ रहे थे, सजदे में थे, बिच्छू ने काट लिया, बिच्छू ने डंक मार दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, आपने पानी में नमक डाला और उस नमकीन पानी में अपनी उंगली रखी जिसमें के बिच्छू ने डंक मार दिया था, और सूरह इखलास और मुअव्वज़तैन पढ़कर खुद को दम कर रहे थे। अल्लाहु अकबर। देखो रूहानी इलाज भी, मादी इलाज भी, नमकीन पानी मादी इलाज है और इखलास और मुअव्वज़तैन की तिलावत रूहानी इलाज है। प्यारे नबी ने बिच्छू के डंक मारने के बाद बयखवक दोनों इलाज अपनाए, रूहानी इलाज भी और मादी इलाज भी। असबाब को अपनाना ये अंबिया की सुन्नत है। गज़वे उहद में देखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो दो जिरह पहने हुए थे, जिरह जो जंगी लिबास है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो दो जिरह पहने हुए थे, एक ना काफी समझा आपने, दो जिरह पहने आप, डबल लिबास पहने आप, जंगी लिबास। फतह मक्का के मौके पे आप देखेंगे मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हो रहे और आपके आप खवत पहने हुए, यानी लोहे की टोपी को या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहने हुए। असबाब को अपनाना चाहिए, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा है। असबाब को अपनाना, एहतियाती तदाबीर को अपनाना, एहतियात करना, ये तवक्कुल के खिलाफ हरगिज़ नहीं। अच्छा एक हदीस आमतौर पे जिसे गलत समझा जाता है और उस हदीस की रोशनी में बाज़ लोग ये कहते हैं कि इलाज नहीं करवाना यही तवक्कुल है। कौन सी हदीस? 70,000 अफराद जो बिना हिसाब और बिना अजाब के जन्नत में जाएंगे उनके बारे में प्यारे नबी ने फरमाया ये कौन लोग हैं? हुमुल्लज़ीना ला यस्तरकून वला यक्तवून वला यततय्यरून वअला रब्बिहिम यतवक्कलून। 70,000 उम्मती जो बिना हिसाब और बिना अजाब के जन्नत में जाएंगे ये वो लोग हैं जो दूसरों से दम नहीं करवाते, जो दागने का इलाज नहीं करते और जो बदशगुनी का अकीदा नहीं। वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो अल्लाह ही पे तवक्कुल करते हैं।
अभी इस हदीस को बाद लोगों ने यूं समझा कि यहां तवक्कुल का मतलब ये हुआ कि इलाज ना कराओ, दवा ना खाओ, तदबीर ना करो। ये बिल्कुल गलत बात है। आप इलाज करके भी इन 70,000 में शामिल हो सकते हैं, आप दवाई खा के भी इन 70,000 में शामिल हो सकते हैं, आप एहतियाती तदाबीर अपना कर भी इन 70,000 में शामिल हो सकते हैं। प्यारे नबी ने जो तीन बातों की नफी की है इस हदीस में, गौर कीजिए, उसमें से एक बात नाजायज, हराम, और एक मकरूह, और एक ऐसी बात है जो जायज है मगर इंसान को हमेशा मोहताज बना देती। कहा ये वो लोग हैं बिना हिसाब और बिना अजाब के जन्नत में जाने वाले, ला यततय्यरून, जो चीज हराम है वो क्या, बदशगुनी का अकीदा, नहुसत का अकीदा, बदफाली का अकीदा, लोगों में मशहूर है नहुसत का अकीदा। आज पता नहीं किसका चेहरा देखा उठते ही आज सिर्फ नुकसान ही नुकसान हो रहा है, दुख ही दुख मिल रहे हैं, तकलीफ ही तकलीफ पहुंच रही है। पता नहीं आज सुबह मैंने उठने के बाद सबसे पहले किसका चेहरा देखा। ये सब तसव्वुरात, बदशगुनी, जो कि नाजायज है। आपने कहा ला यततय्यरून, तो एक चीज उसमें नाजायज है और एक चीज है मकरूह। जायज तो है मगर कराहत के साथ, और वो है दागने का इलाज। ये जायज तो है मगर कराहत के साथ। प्यारे नबी ने खुद फरमाया है अशिफा उफी सलासा, तीन चीजों में शिफा है। उसमें से आपने कहा कहीं अचुना, दागने में शिफा है, लेकिन आपने खुद फरमाया वा अन्हा उम्मती अनिल कई, मगर मैं अपनी उम्मत को दागने के इलाज से मना करता हूं। ये मिम्बाबिल कराह, क्योंकि वो अजाब है वो इलाज। तो एक चीज नाजायज है, एक चीज मकरूह है, और रहा दूसरों से रुकिया तलब करना, ये जायज ये जायज है जरूर, लेकिन ये भी तवक्कुल का आला मुकाम है कि इंसान इस जायज मोहताजी से परहेज करे। और खासकर रुकिए का तस्करा इसलिए है कि यहां इंसान अगर सही तौर पे वो उसकी सिमत, उसकी फिक्र, उसकी सोच सही सिमत पे ना रहे तो उसका अकीदा मुतासिर हो सकते है। यहां शिफा देने वाली जात अल्लाह की, रुकिया में बसा औकात ही मुमकिन है कि जो बीमार है उसका एतमाद, उसका पूरा भरोसा राकी की शख्सियत पे चला जाए। हाँ, ये चाहे तो हो जाएगा, ये करे तो हो जाएगा। यहाँ इंसान का ईमान भी खतरे में पड़ सकता है, इसलिए प्यारे नबी ने खास तौर पे इन तीन बातों का तज़किरा फरमाया। लेकिन इस हदीस का ये मतलब नहीं कि वो इलाज नहीं करवाते हैं, वो दवाई नहीं खाते, ये मतलब हरगिज। इसी तरह देखिए एक और हदीस जिसे बता के मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ, जैसे कि 20 मिनट हमारा वक्त खत्म हो रहा है। सहाबिया आई प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह इन्नी इमरातुन उसरा, कहा कि अल्लाह के नबी मुझमें एक बीमारी का हमला होता है और मैं बेहोश होकर गिर पड़ती हूँ, पछाड़ी जाती हूँ, दुआ कीजिए कि शिफा मिल जाए। प्यारे नबी ने कहा दो बातों में मैं तुम्हें चॉइस देता हूँ। फर्स्ट चॉइस तो ये है, पहला इख्तियार तो ये है कि दुआ कर दूंगा शिफा मिल जाएगी, लेकिन दूसरा इख्तियार और दूसरा चॉइस ये है दुआ नहीं करूंगा, बीमारी की तकलीफ पे सब्र करो, उस सब्र के बदले जन्नत का की जमानत देता। सहाबिया ने कहा जन्नत की जमानत मिल रही है तो फिर मुझे शिफा नहीं चाहिए। अब देखिए इस हदीस से मालूम होता है कि बीमारी और तकलीफ काबिले बर्दाश्त है और इंसान के लिए जानलेवा नहीं है तो फिर इंसान के लिए इलाज कराना वाजिब तो नहीं। वो चाहे तो सब्र कर सकता है उस तकलीफ पर। लेकिन याद रहे अहले इल्म कहते हैं, पहली बात तो ये है कि ये इंसान के अपने ईमान, उसके अपनी जाती डिसीशन है वो कि मुझे अल्लाह पे इतना भरोसा है, ये तकलीफ मैं बर्दाश्त कर लूंगा, चलो मैं दुआ दवा नहीं खाऊंगा। लेकिन इसको मैं फतवा देकर ये आम मसला नहीं बना सकता। दूसरी बात अहले इल्म कहते हैं कि अगर बीमारी ऐसी है जिससे जान जाने का अंदेशा हो, जानलेवा साबित हो सकती हो, या फिर बीमारी ऐसी है जिससे इंसान का कोई उज़्व खत्म हो सकता हो, आंख जा सकती है मिसाल के तौर पर, समाज खत्म हो सकती है मिसाल के तौर पर,
या फिर बीमारी मुतादी बीमारी है कि अगर मैं इलाज नहीं कराऊंगा तो अल्लाह के हुक्म से यह बीमारी दूसरों तक मुंतकिल होने का अंदेशा है। अहले इल्म कहते हैं इन तीन सूरतों में इलाज वाजिब है। कब? जब इलाज ना कराने की सूरत में जान जाने का अंदेशा हो। जान, आप जानते हैं शरीयत ने कहा कि भूखे हो, खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है, और तो खिंजीर भी आपके लिए हलाल हो जाता है अगर जान जाने का अंदेशा हो। वैसी ही बात, इलाज ना कराने से जान जाने का अंदेशा हो, इलाज वाजिब है। या जिस्म का कोई उज़्व खराब होने का अंदेशा है, आंख जाने वाली है, समाज जाने वाली है, बसारत जाने वाली है, बोयाई जाने वाली है, वाजिब है इलाज। या फिर मुतादी मर्ज है, वाजिब है इलाज। तो देखिए पता चला कि तवक्कुल का मतलब, ये मफहूम और ये तसव्वुर गलत है कि इंसान इलाज ना कराए, असबाब ना अपनाए, एहतियात ना करे, तदबीर ना अपनाए और कहे कि मुझे अल्लाह पे तवक्कुल है। ये जज्बा हो सकता है मगर इल्म उसकी ताईद नहीं करता, इसलिए कि शरीयत ने तवक्कुल को बेशुमार नुसूस में या अक्सर नुसूस में असबाब के साथ जोड़ा है। दुआ है रब्बुल इज्जत से परवरदिगार आलम हम सबको, आप सबको इन जैसे नाजुक मसाइल को गहराई के साथ समझने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। और ये वबा जो इंसानी बस्तियों और आबादियों में पैर पसारे हुए है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस वबा से हम सबको, आप सबको, हमारे घरानों को, हमारे खानदानों की अल्लाह तबारक तआला इस वबा से हिफाजत फरमाए। मैं शुक्रगुजार हूँ जमीयत अहले हदीस तमिलनाडु पांडिचेरी और स्टूडियो इस्लाम टीम से जुड़े हुए नौजवानों का और खुसूसियत के साथ उस्ताद मोहतरम फजीलतुल शेख अली सुलेमान नाज़मी उमदी मदनी हफिज़हुल्लाह का, तो उनके हुक्म से आज मैं आपके सामने कुछ देर गुफ्तगू कर सका। रब्बुल आलमीन हम सब की, आप सब की कोशिशों को कबूल फरमाए और इखलास की दौलत से हमें मालामाल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।